छोट छुआ माने किंबा बड़ लोक माने जेतेबेले भी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन रे सफर करूछंती सेमानंकर केबे केबे ड्राई कफ बा सुखिला खास होइथाय। एई सुखिला खास मुख्यतः राति रे होइथाय। राति रे जेतेबेले सेमाने बेड रे सोइबा पई आरंभ करंती अल्प समय निद परे कन्स्टेंटली ड्राई कफ आरंभ हो जाए। एई ड्राई कफ लगी बेले बेले सेमानंको छाती रे सिवियर पेन भी हुए। तो यही सुखिला खास को आमे ओडिया रे काली खास बा 100 दिनिया खास बा कुकुर खासी भी कही थाउ। एई खास मुख्यतः आमर बैक्टीरियल इन्फेक्शन लगी होता है। जेतेबेले भी आमर पर्टिकुलर बैक्टीरिया रेस्पिरेटरी ट्रैक को इन्फेक्ट करे ए कन्स्टेंटली ड्राई कफ होता है। ए ड्राई कफ पाई होमियोपैथिक रे गोटे बेस्ट रेमेडी रही ताहा होची ड्रोसेरा 30। जदि ड्रोसेरा 30 आपण गोटे ड्रप लेखा सकाळु खाली पेटरे नौछंती ताहले आपणकर ड्राई कफ कंप्लीटली ठीक हो जाए।